نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله عز وجل في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله عز وجل في موضع آخر يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير معزز السامعين الكرام حاضرين جمع دینی بھائیوں بزرگوں عزیز بچوں اور عفیفہ خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی و برتری اللہ رب العالمین کی ذات کو زیبا ہے جو ہم سب کا خالق ہے اور مالک ہے اور کائنات کے ذرے ذرے پر اللہ واحد کی نگرانی ہے حکمرانی ہے اللہ رب العالمین کی تمہید و تقدیس میں ہم سب کو اپنی زبان کو ہمیشہ تر رکھنا چاہیے ذکر و اذکار کے ذریعے سے تمہید و تقدیس کے بعد محسن انسانیت افضل الانبیاء والمرسلین ساقی کوثر شافی محشر امام المتقین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو سابقہ تمام انبیاء پر درود و سلام ہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد سامعین آج کے خطبے کا عنوان ہے شراب نوشی کے نقصانات یعنی شراب پینے کے جو نقصانات ہیں اسے اجاگر کرنے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ قرآن و حدیث کی روشنی میں سب سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جو چیزیں ممنوع قرار دی ہیں اللہ نے قرآن میں واضح طور پر آیتیں نازل کی ہیں اللہ رب العالمین نے یہ بتلا دیا ہے کہ یہ چیزیں حلال ہیں اس سے فائدہ اٹھاؤ یہ چیزیں حرام ہیں اس سے اپنے آپ کو بچا لو اسی لیے جہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے حرام چیزوں کا تذکرہ کیا ہے وہاں پہ اللہ رب العالمین نے لفظ اجتناب استعمال کیا ہے واجتنبوا یعنی بچ جاؤ رک جاؤ اپنے آپ کو بالکل ہی الرٹ کر لو عرب کی سنگلاخ وادیوں پر جب ہم نظر دوڑاتے ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس پیغام کو
लेकर आए, उस पैगाम को हम तक पहुंचाया और तमाम के तमाम बुरे कामों से, बुरे खान पान से नबी अलैहिस्सलाम ने हमें खबरदार किया। उन तमाम बुराइयों में से एक बुराई जो अरब में पाई जाती थी वो शराब का पीना, शराब का निचोड़ना, शराब का बनाना और खजूरों को इकट्ठा करना, अंगूरों को मसल के उससे अर्क निकालना और अर्क निकालने के बाद उसे खौलाना और खौलाने के बाद शराब टपकाना। जब नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मंजर देखा कि सहाबाए किराम खाने पीने में बिल्कुल मस्त हो चुके हैं, तो ऐसे वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको बाखबर किया, लेकिन अभी यह आयत नाजिल नहीं हुई थी। तो नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को इकट्ठा किया और इकट्ठा करने के बाद आपने कहा कि अन करीब इसकी हुरमत की आयत नाजिल होने वाली है, लिहाजा अगर तुम्हारी हंडियों में शराब मौजूद है तो तुम उसे इस्तेमाल करके उसे ख़त्म कर दो। जैसा ही ये कहना था और ये मंजर अवामुन्नास के नज़रों के सामने थी, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब नज़र दौड़ाया तो उन्होंने देखा कि हाय लोग कैसी दीवानगी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फौरन अल्लाह सुबहानहु ताला की अदालत में अपनी दुआओं का नजराना पेश किया कि काश कि ऐसा होता कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पे पाबंदी नाफिज कर देता। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये वाहिद सहाबी हैं जिन्होंने शराब को अपनी जबान पर एक बूंद तक रखना पसंद न किया, चाहे वो इस्लाम की आमद से पहले हो चाहे इस्लाम कबूल करने के बाद। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जैसे ही रब सुबहानहु ताला से लौ लगाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फौरन नानन फानन में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को नाजिल किया और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह आयत पढ़कर सुनाना शुरू कर दिया। यसअलूनका अनिल खम्र वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर, के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको बाखबर करता है जो आपके दोस्त अहबाब हैं जो बदमस्तगी की ज़िंदगी गुजारने में लगे हुए हैं और शराब निचोड़ना और शराब की महफिलें मुनाकिद करना ये सब उनका शेवा बन चुका है, आप उन्हें बतलाइए, उन्हें बाखबर कीजिए। सूरह अल-बकर की आयत नंबर 219 4 हिजरी में नाजिल हुई और नाजिल होने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बतलाया कि ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उनसे कहिए यसअलूनका अनिल खमरी, जो लोग शराब के सिलसिले में आपसे सवाल करते हैं, वलमैसरी और जुआ सट्टेबाजी के सिलसिले में जो आपसे सवाल करते हैं, आप कहिए कुल फीहिमा इस्मुन कबीर, ऐ नबी आप कहिए कि इसके अंदर बड़ी बुराइयां हैं, बड़ी हलाकत है, बड़ी ही बर्बादियां हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब यह आयत नाजिल की, सहाबाए किराम जो शराब पीने के आदि थे और उनकी हांडियां चूल्हों पर चढ़ी रहा करती थी, जब यह आयत पैगंबर अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नासिल हुई और जब मदीना की गलियों में जब यह खबर को आम किया गया तो उस वक्त सब ने अपनी हांडियों को पलटना शुरू कर दिया और शहराहों पर शराब को बिखेर दिया, उंडेल दिया। ये सहाबाए किराम का किरदार था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर लब्बैक कहने का जज्बा था। और आज मौजूदा वक्त में शराब की बेशुमार बुराइयां हमारे नज़रों के सामने हैं। सही तरगीब की रिवायत है 2368 पर
یہ روایت امام کائنات سید المرسلین کے زبان مبارک سے نکلے ہوئے کلمات ہیں. نبی مکرم نے کہا, قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اجتنب الخمر فإنها مفتاح كل شر. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شراب سے اپنے آپ کو بچاؤ, شراب سے اپنے آپ کو روکے رکھو, اس لیے کہ تمام برائیوں کی کنجی ہے, یہ تمام برائیوں کی چابی ہے. جب انسان بدمست رہا کرتا ہے, اس کی عقلیں معاف ہو جایا کرتی ہیں, سوچنے کی صلاحیتیں ختم ہو جایا کرتی, وہ جب گھر میں داخل ہوتا ہے تو کبھی اپنے بچوں کو مار رہا ہوتا, کبھی اپنی بیوی کو ستا رہا ہوتا. یہ شراب کے اثرات سے معاشرے میں برائیاں اتپن ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور آج فیملی سسٹم تباہ و برباد ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہاں تک کہ ہمارے سسر نے جو ہانڈیاں دی تھیں اپنی بیٹی کے ساتھ رخصت کرتے وقت جو لگایا تھا ساز و سامان, وہ شوہر جب کام کاج نہیں کر سکتا اور اسے اس چیز کی جب لت پڑ جاتی تو وہ سسر کا دیا ہوا ساز و سامان جو اس کے بچوں کی کفالت کے لیے تھا, بچوں کی استعمال کے لیے تھا, وہ دھیرے دھیرے فروخت کرنا شروع کر دیا کرتا ہے. اور بیوی بیچاری جب اسے کہتی کہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں, تو ایسے وقت میں طلاق کے تالے سنائے جاتے, اور یہی نہیں بلکہ بہت سارے ایسے واردات بھی وجود میں آتے ہیں کہ طلاق کی تمام حدیں پار کر جاتا وہ انسان جب نشے کی حالت میں رہا کرتا ہے. آج تک آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ خوشی کے دن میں کوئی اپنے بغل میں اپنی بیوی کو بٹھائے اور بڑے ہی پیار سے کہے کہ بیگم جی میں آپ کو طلاق دیتا ہوں. کبھی آپ نے ایسے سینٹینس, ایسے واردات, ایسے واقعات نہیں سنا ہوگا. اکثر ایسے واقعات وجود میں کیوں آتے ہیں کہ جب بندہ تھک ہار کے اپنے گھر میں آتا ہے اور وہ باہر کے معاشرے میں وہ ڈرنک کر کے جب اپنے گھر میں آتا ہے, بیوی اسے سوال کرتی ہے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا, بچے کا اسکول فی جمع کرنا باقی ہے, گھر میں راشن نہیں ہے, گھر میں اور چیزیں نہیں ہیں, الیکٹریسٹی بل پے کرنا ہے. ایسے وقت میں وہ شوہر ترش شروع ہو جایا کرتا ہے اور گھر کے بچے اہل و عیال کو ستانا شروع کر دیا کرتا ہے. امام کائنات سید المرسلین نے فرمایا کہ یہ مفتاح الشر, یہ تمام کی تمام برائیوں کی کنجی ہے. جب انسان نشے کی حالت میں ہوتا ہے, اپنے کام کرنا چھوڑ دیا کرتی اور جسم پر شیطانیت طاری ہو جایا کرتی ہے, اور شیطان تو یہی چاہتا ہے, شیطان نے سب سے پہلے انگور کو نچوڑنا, کھجور کو نچوڑنا, اور جو کو نچوڑنا, اور بھی سبزیوں کو نچوڑنا, یہاں تک کہ آج کے موجودہ وقت میں چاول کو سڑا کر گلا کر اور کریزی کرنے کے بعد لوگ اپنی ضرورتوں کو پورا کیا کرتے ہیں. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ابن ماجہ کتاب الاشربہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالیشان موجود ہے. نبی مکرم نے فرمایا, قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس حدیث سے پہلے جو حدیث گزری اس میں یہ الفاظ تھے, استنبو کہ اپنے آپ کو بچاؤ. اب اس حدیث میں صرف ایک الفاظ بدلا ہوا ہے, وہ یہ ہے, لا تشربن الخمر کہ شراب کو نہ پیو, فإنها مفتاح كل شر کہ یہ ہر برائی کی جڑ ہے. آج فیملی سسٹم بگڑتا جا رہا ہے اور انسان سکون کی تلاش میں لگا ہوا ہے, اور سکون کی تلاش میں کبھی شراب پیتا ہے, کبھی نیند کی گولیاں کھاتا ہے, حالانکہ اس سے سکون حاصل نہیں کیا جا سکتا. اگر ہم سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت والی نبی کی زندگی کو ہم پڑھیں, اس وقت ہمیں پتہ چلے گا کہ سکون
दुनिया की खुराफातों में नहीं, दुनिया के तरह तरह के किंग फिशर और अलग अलग नामों में नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दीन मतीन के अंदर, इस्लाम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अमन रखा है, शांति रखा है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान को नाजिल किया और नाजिल करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस पे पाबंदियों का ताला जड़ दिया। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये बहुत ही जलीलुल क़द्र सहाबी हैं, आपने खाना तैयार करवाया, शराब सामने रखी गई, दस्तरखान पे तरह तरह के पकवान लाए गए, अभी पकवान का सिलसिला चल ही रहा था, सहाबे किराम उसे खा रहे थे और पीने में मस्त थे। इतने में मगरिब का वक्त करीब हो जाता है, मगरिब का वक्त करीब हो जाता है, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ मस्जिद तशरीफ लाते हैं और इमामत फरमाते हैं। जब अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सूरह फातिहा की तिलावत की और सूरह फातिहा की तिलावत करने के बाद जब कुलिया अय्युहल काफिरून पढ़ना शुरू किया, ऐसे वक्त में तमाम आयतों के शुरू में जो अल्लाह ने ला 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 का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़बान से वो ला के सेंटेंस नहीं निकलते, ऐसे आपके जिस्मों पर नशा सवार था। फौरन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी मुकर्रम को मुखातब किया। जब ये मंजर दुनिया वालों ने देखा, जब सहाबाए किराम के जिस्मों में कदमों में लड़खड़ाहट आ गई, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फौरन ये फैसला किया और जिब्रील अलैहिस्सलाम को नाजिल किया, और नाजिल करने के बाद इससे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फौरन ये आयत पढ़कर सुनाना शुरू किया, ला तक़रबुस्सलाता वअंतुम सुकारा, आप ये खबर पहुंचा दीजिए, आप चप्पे चप्पे में ये बात फैला दीजिए कि जब तुम नशे की हालत में हो तो तुम नमाज ना पढ़ो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने देखिए कैसे इस इंसानियत के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमदर्दी की है और अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे हमें महफूज करना चाहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे हमारे फैमिली सिस्टम को बचाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तवानाई व कुव्वत अता करना चाहता है। लेकिन यह आज क्या मौजूदा वक्त का इंसान, इसे क्या हो गया, कारोबार में नुकसान हो जाने के बाद शराब पीने का आदि हो जाता है, चरस व अफ्यून का आदि हो जाया करता है। जिस दोस्त ने हमें बहकाया था, मरगलाया था, अगर चाहिए तो ये था कि कुछ पैसे की हेल्प कर देता, लेकिन हेल्प ना करने के बजाय वो कहीं अड्डों पर ले जाकर उसे शराब का आदि बना रहा होता है। वो हमारा दोस्त नहीं, वो सबसे बड़ा दुश्मन है, जो हमसे बदला लेना चाहता है और शैतानी हथकंडों में हमें गिरफ्तार करना चाहता है, हमारे फैमिली सिस्टम को बिगाड़ना चाहता है। शराब की वजह से बेशुमार घर तबाह और बर्बाद होते हुए नजर आ रहे हैं, शराब की वजह से बेशुमार बहनें आज बेवा की बेवगी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं और अपने शौहर की ऐसी शरीर हरकतों की वजह से वो अपने घर को छोड़कर अपने बच्चों को लेकर वो दूर दराज अपने मायके में जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। ये शराब के नुकसानात हैं, ये इसकी तबाहकारियां हैं, हमें समझने की ज़रूरत है। आज मार्केट में 60 रुपए लीटर दूध मौजूद है, हम दूध पीना पसंद नहीं करते, हालांकि दूध में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानियत की तकवियत के लिए विटामिन्स, कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट और वो सारी चीज़ें जो इंसान की दांतों को ज़रूरत है, हमारे मग्ज को ज़रूरत है, हमारे लंग्स को ज़रूरत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर रखा है। लेकिन वो 60 रुपए की चीज़ें हमें पसंद नहीं, हमें सील पैक जो तकरीबन 180 रुपए से शुरुआत हुआ करती है किंग फिशर के नाम से, और अलग अलग नामों नाम दे देकर उसकी शक्लें बदल बदल कर अलग अलग नामों से उसे मौसूम करके आज हमारी दस्तरखान पर परोसा जाता है। क्या कोई दूध पीने से अकलें माफ हुई हैं? आज तक हमने ऐसा सुना है? लेकिन शराब के पीने से कभी नालों में
इंसान पड़ा हुआ है, कभी दुकान पर यूं ही पड़ा हुआ है, कभी कोई बाइक को लेकर फरार होता हुआ नजर आ रहा है, या शराब की हालत में इंसान जब मदहोश पड़ा रहता है ऐसे वक्त में उसके पर्स लेकर कोई फरार हो जाया करता, उसकी मोबाइल लेकर कोई भाग जाया करता। ये सब किस वजह से हो रहा है? ये शराब शैतानी अमल की वजह से हो रहा है। आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुने। इब्ने माजा की रिवायत है, इब्ने माजा में इमाम कायनात ने फरमाया, हदीस नंबर 3392 नंबर यह हदीस है, قال النبي صلى الله عليه وسلم كل مسكر حرام, हर वो चीज जो इंसान को मदहोश कर दे, अकलों पर पर्दा डाल दे, सोचने की सलाहियत को ख़त्म कर दे, वो हराम है, वो हराम है। चाहे वो शराब हो, चाहे वो सिगरेट हो, चाहे वो अपियोल हो, चाहे वो चरस हो, चाहे वो गाजा हो, ये धीरे धीरे ये स्वीट पॉइजन की शक्लों में इंसान के जिस्मों में सरायत होता है। अल्लाह का कुरान चीख चीख कर ये कहता है, ला तक्तुलू अनफुसकुम, ए इंसानों अपनी जानों को हलाक में ना डालो, हलाकत में ना डालो। अब बताएं, जिस चीज को जानवर भी पीना पसंद न करे, जिसके पीछे जिसके इर्द गिर्द कीड़े मकोड़े भी घूमना पसंद न करें, वो भला चीज इंसान के लिए कैसे फायदेमंद हो सकता है, वो इंसान के जिस्मों के लिए कैसे नफा बख्श हो सकता है। लेकिन हमारी अकलें कहाँ चली गई कि हम, होना तो ये चाहिए था कि जब हम अपने कारोबार से वापस आते, दूध के थैले लेकर आते और उससे कुछ खीर बनाए जाते, या खीर ना सही कम से कम दूध वाइफ के हवाले किया जाता, वो कम से कम हमारे सामने हमारे साथ वे व्यवहार करती कि वो चाय का प्याला हमारे सामने रख देती। लेकिन यहाँ शौहर को तौफीक नहीं होती, वह बाहर से ही ड्रिंक करके आता है और घर में धोस जमाने की कोशिश करता है, और धीरे धीरे कभी जेवरात बेचता है, कभी उसके नेकलेस बेच रहा होता है, कभी फर्नीचर बेच रहा होता है, कभी किसी और से पैसे लेने के बाद ऐसे मुतालबा करने वाले उसके घर पर बार बार आया करते हैं। यहाँ तक कि शौहर को फुर्सत नहीं, वो पीने के पीने का ऐसा आदि हो चुका है कि जो बंदा हमारे घर पर बार बार पैसे का मुतालबा करने के लिए आता, पता चला हमारी फैमिली सिस्टम में हमारी बेटी उससे इंगेज हो गई, हमारी बीवी उसके साथ लिपट गई, ये तरह तरह की शरारतें इस शब शराब की वजह से, शराब की लानत की वजह से आज हमारे माशरे में वजूद में आता हुआ नजर आ रहा है। और हम अपने आप को तरक्की समझते, तरक्की याफ्ता समझते और ये कहते हैं कि हाय ये कैसी शादी की महफिल है कि इसमें पीने का इंतजाम न किया गया। अगर पीने का इंतजाम न रहा तो मैं आपकी शादी में नहीं आऊंगा। ये हमारा मुसलमान आज का नौजवान ये ऐसे जुमले अपनी जबान से निकालता है। इमाम कायनात ने फरमाया, मअस्कर कसीरुहु वकलीलुहु, जिसका थोड़ा भी नशा ला दे उसका ज्यादा भी नशा लाने के लिए काफी है। यानी थोड़ा अगर हमने पिया उसके भी मुसिर असरात हमारे नजरों के सामने हैं, हमने ज्यादा पी लिया उसके भी असरात हमारे नजरों के सामने हैं। क्या सिगरेट हम पीते इसके असरात हमारे नजरों के सामने नहीं? वो पिछले अय्याम के औलमाए किराम ने यह फतवा दिया था कि ये चीज़ें मकरूह हैं। अगर आज के मौजूदा वक्त में हमारे वो असनाफ रहते और साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया में जब इसके नुकसान वो देखते तो ये भी वो फतवा आज के मौजूदा वक्त में दिया करते कि ये चीज़ें हराम हैं, हराम हैं। क्या लंग्स के अंदर वो सिगरेट के धुआं जाने की वजह से काला नहीं पड़ जाता, काला नहीं पड़ जाता? एक बकरी का फेफड़ा हम ले और सिगरेट स्मोक करें और स्मोक करने के बाद उसमें हम फूंक मारें, देखें कैसे उसकी रंगत बदल जाया करती है, उसकी चमक खत्म हो जाया करती है। तो नबी मुकर्रम ने कहा, जिसका थोड़ा इंसान के जिस्मों पर असर डाल दे, जिसका ज्यादा इंसान के जिस्मों पर असर डाल दे, वो हराम है, वो हराम है। अब कोई ये सोचे मैं तंबाकू खाता हूं, मैं गुटखा खाता हूँ, मैं पान में जर्दा इस्तेमाल करता हूँ, ये चीज़ें तो मकरूह लिखी है उलमा ने। आज के मौजूदा वक्त में क्या जबड़ों का कैंसर नहीं होता,
क्या हलक का कैंसर नहीं होता? बेशुमार नौजवान आप जाएं कैंसर हॉस्पिटल में, आप जाएं उस वक्त आप देखेंगे किसी का गाल का ऑपरेशन हुआ पड़ा है, किसी का ये नलियां काटी जा चुकी हैं, किसी के किडनी फेलियर के मकाम पर पहुंचा हुआ है। ये ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इस वजह से हो रहा है कि हमारे नौजवान बेरहमी के शिकार होते हुए नजर आ रहे हैं। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ह तौर पर फरमा दिया, सूरह अल माईदा की आयत नंबर 90 से लेके 91-92 हम पढ़ते जाएं। अल्लाह तबारक व तआला कह रही है, अय्युहल लदीना आमनू, हे ईमान वालों, इन्नमल खमरु वल मैसिर वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलिश शैतान, हे ईमान वालों, शराब और इसी तरीके से जुआ और इसी तरीके से ऐसी महफिल जहां पर पैसे वसूल किए जाएं धोखे दे देकर, ऐसे आस्ताने, चाहे वो दरगाह हो, चाहे कोई मौलवी हो, चाहे कोई फकीर हो, अगर वो अपने आस्ताने पे बुलाता है और धोखा दे रहा होता है, पर्ची पर लिख लिख कर हमारे फ्यूचर प्लान को बता रहा होता है, जैसा कि आपने देखा होगा टीवी चैनल्स पे कि यही अखबारात में यही सारी शरारतें भरी हुई हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुरान कहता है कि शराब और जुआ और ऐसे आस्ताने जहां पे धोखा देने के लिए अजकंडे इस्तेमाल किए जाएं, या ऐसा अमल कि परिंदों को उड़ाया वो पूरब को जाता या पश्चिम को जाता या अंदाजा लगाए जाते, ये सब रिज्सुम मिन अमल शैतान, ये सब शैतानी अमल है, ये सब के सब शैतानी अमल है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन तमाम कारनामों को हराम करार दिया है। आज शराब पीने से लंग्स खराब हो रहा है, शराब पीने से इंसान पाइल्स का शिकार होता हुआ नजर आ रहा है, शराब पीने की वजह से ब्रेन ट्यूमर होता हुआ नजर आ रहा है, शराब पीने की वजह से लीवर सिस्टम खराब होता हुआ नजर आ रहा है, शराब पीने की वजह से डाइजेशन निज़ाम बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है। क्यों ये सारे असरात आज हमारे नजरों के सामने हैं, फिर भी हम क्यों नहीं अकल को इस्तेमाल करते? अगर शराब को उंडेल कर बिल्ली के सामने रख दिया जाए तो उसे अपनी जबान तक लगाना पसंद नहीं करती, वो भाग जाती। हाँ, ये इंसान को अशरफ अल्लाह ने बनाया था, इंसान को अल्लाह ने समझ बूझ की सलाहियतें अदा की थी, ये इंसान को क्या हो गया कि दुनिया में बदमस्तगी की जिंदगी गुजारने पर यह आमादा है। आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब यह आयत नाजिल हुई, सूरह दहर को हम पढ़ते चले जाएं, आयत नंबर 5 से लेकर आयत नंबर 18 तक हम पढ़ें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नतियों के लिए कैसा शराब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तैयार कर रखा है। हाँ, ये दुनिया की शराब की कोई हैसियत नहीं, कोई विसात नहीं, अपने रब के उस शराब से खुदा ना हम महरूम ना हो, जिस शराब को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सजाया है, जो प्याले हमारे सामने पेश किए जाएंगे वो सोने के होंगे, वो प्याले चांदी के होंगे, वो प्याले कांच के होंगे, वो ऐसी चांदी कि सामने से देखे तो उसके अंदर का हिस्सा दिखे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसा मशरूबात, ऐसा ड्रिंक, ऐसा शराब अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने जन्नतियों को पिलाने वाला है। ये कब होगा? ये उस वक्त होगा कि हमारी जबान ये दुनियावी शराब से महफूज होंगी, दुनिया की नशावर चीज़ों से महफूज होंगी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुरान कहता है, यतूफूना अलैहिम वसकाहुम मिजाजुहु जंजबीला, कि एक ग्रेड ऐसा होगा जन्नतियों का कि उन्हें शराब सामने रख दी जाएंगी और वो उसे उंडेल उंडेल कर सुराही से पी रहे होंगे। एक दूसरा ऐसे होंगे कि अतूफून अलैहिम विल्दानुम मुखल्लदून, जिन्होंने अपने आप को बचाया होगा दुनिया की इन खुराफाती शरारतों से, दुनिया की इन खुराफाती शराब से अपने आप को बचाया होगा। तो यतूफून अलैहिम विल्दानुम मुखल्लदून, अल्लाह का कुरान कहता है, नाफरमानों के जो बच्चे दुनिया से रुखसत हो जाते अल्लाह रब्बुल आलमीन वेटर बनाएगा और वेटर बनाने के बाद हमारे सामने पेश कर देगा, ये सेकेंड ग्रेड का जन्नती होगा जिसके सामने वो बच्चे यतूफून अलैहिम बिल्दान के वो चांदी के प्याले में, वो सोने के प्याले में, वो ड्रिंक, वो शराब, जंजबील का शराब, कापूर का शराब, हाय वो पीने के बाद अकलें और ज्यादा तेज हो जाएं, ये पीने के बाद अकलें मांग को जाया कर दी, उससे अकल में फुतूर नहीं आएगा, वो शराब अल्लाह रब्बुल आलमीन पिलाने वाला है। आगे सुने
सिर्फ इसी पर रब ने इत्तफा नहीं किया। रब सुभान व तआला ने कहा, मोमिन बंदे, ए मोमिन बंदियां, अपने आप को बचा और इस हलाकत वाली चीजों से अपने आप को रोके रख। ए नौजवानों की जमात, अपने आप को इन शरारतों से रोके रख। और ये तरह तरह की अलग अलग शक्लों में जो बोतल मौजूदा वक्त में मौजूद है, इससे अपने आप को बचाए रख। जो पैसे तो इन फजूली चीज़ों में खर्च करता है, वो अपने बीवी बच्चों की किफालत में खर्च कर, उनकी तालीम में खर्च कर और उनकी अच्छी किफालत के पीछे खर्च कर, अपने घरेलू जिंदगी के लिए साजो सामान के इंतजाम में खर्च कर। जब ये खर्च करके मोमिन बंदा आएगा रब सुभान व तआला के यहाँ हाजिर होगा, तो रब सुभान व तआला का कुरान कहता है, सूरह दहर हम पढ़ते चले जाए, 16 से 18 तक हम पढ़ें, रब का कुरान ये कहता है, वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहुरा, रब काबा की कसम, अल्लाह सुभान व तआला उन जन्नतियों का खुद साकी होगा। हमें ढाल ढाल कर पीने की जरूरत नहीं, हमें वेटर से ड्रिंक लेने की जरूरत नहीं, हमें ऐसे अड्डों पर जाने की जरूरत नहीं। अल्लाह का कुरान कहता है रब खुद साकी होगा, वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, जिसकी जबान ने ये दुनिया की शराब से अपने आप को महफूज किया होगा, रब साकी होगा और रब जन्नती शराब पिलाएगा। हाय हाय क्या कहना, ये कितनी बड़ी कामयाबी होगी, ये कितनी बड़ी बामुरादी होगी, ये कितना बड़ा इनाम होगा कि रब साकी होगा और रब हमें डाल डाल कर पिलाएगा। वो जंजबील की, वो दूध की नहरें बह रही होंगी, वो शहद की नहरें बह रही होंगी, इशारों पर टहल रही होंगी, वो कब हासिल होगा? जब हम अपने आप को बचाए होंगे, जब अपने आप को इन नशावर चीज़ों से अपने आप को बचा के रखा होगा। सिर्फ फर्जी फतवों के पीछे ना पड़े कि उस मौलवी ने यह फतवा दे दिया मकरूह होने का, आपके पास ऐसी कौन सी किताब आ गई कि आप इसे हराम का फतवा दे रहे हैं। आज की टेक्नोलॉजी पर हम नज़र दौड़ाएं, हॉस्पिटल में हम जा जाकर निहारें, देखें कि आज तमाम छोटी बड़ी चीज़ें जो इंसानियत के लिए स्वीट पॉइजन की शक्ल रखती है, वो कैंसर और तरह तरह की लीवर प्रॉब्लम्स और तरह तरह की आँखों की रोशनी की कमजोरी, वो सारी चीजें आया करती है। क्या आज के मौजूदा वक्त में वो हमारे असलाफ होते और इन नजरों को अपने इन चीजों को अपनी नजरों से देखते, तो वो चीख चीख कर ये कहते, अपनी किताबों में जगह देते कि यकीनन यकीनन जिसका थोड़ा जिसका ज्यादा, वो सब के सब जो इंसान को मबहूत कर दे, मकसूर कर दे, वो हराम है, वो हराम है। तो हमें जरूरत इस बात की है कि हम अपने आप को बचाएं, अपने पैसों को बचाएं, शराब की शरारतों से हम अपने आप को बचाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की शराब हम उसी वक्त में हासिल होगा जब हम अपने आप को बचाएंगे। खुदारा खुदारा रब सुभान व तआला के शराब से अगर हम महरूम हो गए तो बहुत बड़ी नाकामी होगी, बहुत बड़ी नाकामी होगी। और जहन्नमियों को तीनतुल खबाल, शर्मगाह से निकलने वाला पीप, जो जहन्नमी औरतों के शर्मगाह से निकलने वाला पीप, जिसे हदीस की इस्तलाह में तीनतुल खबाल कहा गया है, वो जहन्नमियों को पिलाया जाएगा, वो शराबियों को पिलाया जाएगा। ये बहुत ही हलाकत की बात होगी, बहुत ही शर्मिंदगी की बात होगी। लिहाजा खुदारा खुदारा अगर हम शराब के आदी हैं, कोई ऐसी बीमारी नहीं जो छोड़ा ना जा सके, अगर हम अज़्म कर लें, हम इरादा कर लें, तो यकीनन अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी। और हमने छोड़ दिया तो यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ऐसा शराब पिलाएगा कि पूरी जिंदगी हम जन्नत में गुजारते रहें, प्यास नहीं लगेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन सब दुआ करते हैं कि अल्लाह सुभान व तआला, या रब तो खुद हम सबका साथी बन जा, या अल्लाह जन्नती नियामतों से हम सबको सरफराज मालामाल फरमा दे, या अल्लाह जन्नती शराब पीने का शर्फ या अल्लाह हम सबको अता फरमा, या रब जो इस मुहलिक बीमारी के अंदर मुब्तला है, या अल्लाह इससे रिहाई और निजात अता फरमा दे, या रब छोड़ने का जज्बा उनके दिलों के अंदर पैदा फरमा, या अल्लाह हमारे मुआशरा, या अल्लाह हमारे नौजवान जो गलत